बरसात के मौसम की सबसे स्पेशल रोटी हमारी मिस्सी रोटी या नमकीन रोटी आप इसको कह सकते हैं। पंजाब की बहुत ही स्पेशल और बहुत ही ख़ास है जो कि बहुत ही शौक़ और चाह से बनाई भी जाती है और खाई भी जाती है और होती भी बहुत ही मज़ेदार और जायकेदार। सबसे पहले ये बरसात के मौसम है, कहीं इंजॉय हो रहा है तो कहीं तबाहियाँ हो रही हैं। हम सब दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला जहाँ भी बारिश पड़ते खैर की बारिश हो, पाकिस्तान के लिए एक रहमत हो ये बारिश। बारिश के बाद हर चीज़ हरी भरी हो जाती है और साफ़ सुथरी बहुत ही ज़बरदस्त मंजर पेश करती है। बस अल्लाह खैर करे, बेहतर करे पाकिस्तान के लिए। चलिए अब मैं आपसे अपनी स्पेशल रोटी शेयर करती हूँ जो कि बरसात में बहुत इंजॉय करके स्पेशली बारिश के दिनों में बहुत मज़े से खाई जाती है। तो इसके लिए मैंने क्या लिया, मैंने हाफ़ आटा ले लिया, हाफ़ बेसन ले लिया। आप अपनी क्वांटिटी को अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। सिंपल आटे से भी बना सकते हैं, बेसन से भी बना सकते हैं, या रेशो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लें। मैंने 50-50 रेशो लिया है। साथ धनिया पुदीना मैंने चॉप करके ऐड कर दिया और बारीक चॉप करके प्याज ऐड कर दिया, सब्ज़ मिर्चें, नमक, मिर्च, हल्दी, ज़ीरा, सूखा धनिया, अजवाइन, कलवंजी, गरम मसाला। स्पाइसेस आपने अपने हिसाब से सेट कर लेने हैं। तमाम इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से ऐड करने के बाद आपने सबसे पहला काम ये करना है कि ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छे तरीके से मिक्स करना है। बहुत ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो आप इसमें नमक भी तेज़ कर सकते हैं। लाइट पसंद है तो आप अपने हिसाब से स्पाइसेस को कम कर सकते हैं। बस आपने कोशिश करनी है कि सबसे पहले ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करना है और चाट मसाला भी इसमें आपने लाजमी ऐड करना है। ड्राई इंग्रेडिएंट्स के मिक्स करने के बाद मैंने इसमें हाफ़ कप मिल्क का ऐड कर दिया। उसके बाद मैं बाकी इसमें पानी के साथ आटे को गूंद लूँगी बड़े अच्छे तरीके से। बहुत ज़्यादा हमने इसको सख्त भी नहीं रखना और इसको पतला भी नहीं करना। आटा जो है ना वो थोड़ा सा, आम आटा जो हम गूंदते हैं थोड़ा सा सख्त होना चाहिए, पतला नहीं होना चाहिए। इसके ऊपर ऑयल लगा के आप इसको आधे घंटे के लिए स्टे लाजमी दे देंगे। आधे घंटे के बाद हम इसकी रोटियां बनाएंगे। आप इसके साथ दही की चटनी बना लें, धनिया पुदीने की चटनी बना लें, लहसुन की चटनी बना लें, जो चटनी आपको पसंद हो इसके साथ आप वो सर्व कर सकते हैं। बस आधा घंटा मैंने छोड़ दिया, उसके बाद इसकी रोटियां बनाएंगे। मैं पेड़ा छोटा लूँगी और छोटी रोटी बनाऊँगी। कोशिश करनी है कि ये रोटी छोटी बने ताकि ये टूटे ना, क्योंकि ये थोड़ा सा इसमें प्याज वगैरह भी चॉप किए हुए हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम ये ट्राई कर रहे हैं तो आपको थोड़ी सी मुश्किल लगेगी बनानी, लेकिन ये मुश्किल नहीं है। आपने छोटी छोटी रोटियां बेलनी है और बना लेनी है। चाहे रोटी बना लें, चाहे पराठा इसका बना लें, इसके ऊपर देसी घी लगा लें, ऑयल लगा लें, मक्खन लगा लें, कोई भी चीज़ आप लगाएं, हर चीज़ का फ्लेवर अपना ही आना है। और बहुत मज़े की बहुत ज़बरदस्त रोटी है। पंजाब में ये स्पेशली ज़रूर बनती है बरसात में और बच्चे और बड़े सब शौक़ से खाते हैं। आप ये वीडियो किस शहर से या किस कंट्री से देख रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बरसात में आपके स्पेशल खाने कौन से होते हैं ये भी ज़रूर शेयर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। चलिए आप देख सकते हैं कि मैं इसकी छोटी छोटी रोटियां बेल लूँगी और इसके ऊपर ऑयल लगा के तो मैं इसके पराठा, थोड़ा सा पराठा टाइप इसका बना लेंगे। बस आप चाहे तो बड़ी बना लें, चाहे तो छोटी बना लें। मैंने पतली रखी है रोटी और छोटी रखी है। झटपट से बन के सारी तैयार हो जाएंगी। साथ इसके मैंने लहसुन की चटनी तैयार की थी जिसमें मैंने धनिया, पुदीना, टमाटर और लहसुन ऐड किया था, जो कि बहुत ही मज़े की बन के तैयार हुई थी। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह ताला आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आपने अभी तक ये रोटी ट्राई नहीं की तो एक दफ़ा आपने ये ज़रूर ट्राई करनी है, इंशाल्लाह ताला आपको बहुत पसंद आएगी। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगती होगी तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।